वेलकम बैक टू माय चैनल एंड आई रियली होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे एंड सेफ होंगे। आज बहुत दिनों के बाद में एक व्लॉग शेयर करी हूँ आप लोग के साथ। एक्चुअली पिछले कुछ दिनों से काफ़ी कुछ हौच-पौच चल रहा था जिंदगी में। लाइक आप लोग को तो पता ही होगा कि आई हैव लॉस्ट माई ग्रैंड मदर एंड उनका जो फ्यूनरल रिचुअल्स थी, श्राद्ध जिसको हम लोग बोलते हैं, तो वो सब था जिसके लिए मैं घर गई, फिर आई, फिर ऑफिस ज्वाइन किया। तो मतलब बहुत कुछ चल रहा था, तो ऐसे डेडिकेटेडली मैं कोई व्लॉग नहीं बना पाई थी। सोचा आज क्यों ना एक डिटेल तरीके से एक व्लॉग में आप लोग के साथ शेयर करूं। या अगर कोई मेरे चैनल पे पहली बार आया है तो हाय गाइस, दिस इज बिंदिता एंड बस ऐसे ही सिंपल एक नॉर्मल डे टू नॉर्मल एक व्लॉगर हूँ। इट्स नॉट लाइक हाईली एकदम ओवरली कुछ ऐसा। तो अगर कंटेंट अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर नहीं लगे कंटेंट अच्छा तो बस देख के बस आप लोग एंजॉय कर सकते हैं वीडियो या फिर स्किप कर सकते हो। या चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अभी हम लोग रेडी हो गए हैं, तो आज हम लोग थोड़ा सा प्रिंसेप घाट की तरफ जाएंगे। थोड़ा सा बोट राइड करेंगे प्रिंसेप घाट में, क्योंकि पहले मैं गई हूँ प्रिंसेप घाट, बट बोट राइड जो है जो वो विद्यासागर ब्रिज के नीचे से जो जाता है और वो सब नहीं किया है, तो काफ़ी अच्छा लगता है दिखने में। तो सोचा क्यों ना आज छुट्टी का दिन है, लेट्स गो। तो चलिए मैं आपको लेके चलती हूँ। यहाँ पे हाफ एन आवर का वो लोग 400 रुपीज़ लेते हैं, और अगर आप लोग 1 आवर का जाएंगे तो बार्गेन करके भी कोई फ़ायदा नहीं है, वो लोग एक पैसा भी नहीं कमाते।
हम लोग वहाँ से आ गए हैं, तो इट वाज नाइस, बहुत अच्छा लग रहा था। वैसे तो गर्मी कोलकाता में हो गया है, आ गया है गर्मी, तो शाम के टाइम में जैसे थोड़ा ठंडा हवा एंड ऑल सनसेट देखा, तो सब कुछ मिला के एक्सपीरियंस वाज रियली गुड। सो गाइज, आई होप आज का व्लॉग आप लोगों को अच्छा लगा होगा, एंड अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को, अगर अच्छा लगे तो। एंड यस, टिल देन अच्छे से रहिए, सेफ रहिए, एंड यस, कीप स्माइलिंग। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द व्लॉग।